अरे यार माँ यही वीडियो बनाओ था ना जिन्हें देखकर माँ का पड़ोसियन चूने खा रहे थे बड़त लाग रही थे जो बड़ बड़ बूमड़ा होगा। अब वहाँ का कोई इलाज बता दो, वहाँ का आराम हो जाए यार। इलाज तो एक ही यार को चूड़िया खा रहे थी तो लूने की रेड़े लगा दे और भर ले थी ना तो दाई टंकी में सुबह सुबह ठंडा पानी में नहा दी ए फायदा दो पेटेंट। देख भाई माँ का पड़ोसिया का आराम हो जाना चाहिए। गंडक की ना डोली थी सारा सारा दिन का देऊं कन तो वह चूड़िया में आराम हो जाएगा, तू एक जगह बैठ जाएगा। अरे पेटेंट हो जाऊंगा पर मक्खियों से काम कर बरोजी के दार छड़ा तो रोजी नाम नी सासु ब्याह जा तो